नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हो अच्छे होंगे। दोस्तों, आज मेरे पास एक ब्लूटूथ स्पीकर रिपेयर होने के आए हैं दोस्तों। इसका अंदर जो हमारा प्रॉब्लम है, ये हमारा जैसे ही मैं दोस्तों इसको मैं ऑन करता हूँ, तो इसको जो हमारा सॉन्ग वगैरह हम प्ले करते हैं, तो चलने के बाद दोस्तों ये हमारा साउंड हमारा ऑटोमेटिक बंद और ऑफ बंद और हो रहा है। तो चलिए इसको एक बार हम ऑन करेंगे और ऑन करने के बाद आपको दिखाएंगे जो इसके अंदर हमारा एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है। तो चलिए इसको हम ऑन कर लेते हैं। Welcome to Out Classic. Play by TF Card. থেকেই জন্ম নিয়েছিল 14 জন মনু, আর মনু দায়িত্ব করেছিল পৃথিবীতে মানব জাতি। तो दोस्तों आपको तो दोस्तों दिखा दिया जो इसके अंदर हमारा फॉल्ट क्या आ रहा है। दोस्तों मैं जैसे दोस्तों इसके जो हमारा वॉल्यूम को मैं फुल बढ़ाता हूँ, तो ये जो हमारा म्यूज़िक है ये हमारा बंद हो रहा है और कुछ देर चलने के बाद दोस्तों फिर हमारा ऑफ हो रहा है, बंद हो रहा है, ऑफ हो रहा है। तो चलिए इसको हम खोल लेते हैं और खोलने के बाद दोस्तों आपको दिखाएंगे। फाइनली गाइस, ये जो हमारा स्पीकर का दोस्तों मैंने खोल लिया हूँ और दोस्तों वीडियो थोड़ा सा पॉज किया हूँ, क्योंकि दोस्तों वीडियो लॉन्ग हमारा ना हो, इसीलिए वीडियो को दोस्तों मैं पॉज कर रहा हूँ। तो चलिए इसका जो बोर्ड को हम बाहर निकाल लेते हैं। चलिए दोस्तों इस बोर्ड को हम बाहर निकाल लेते हैं। तो दोस्तों आपको एक बात बता दूँ दोस्तों, अगर इस तरह का प्रॉब्लम अगर आपके पास भी आए तो दोस्तों तो आपको आइडेंटिफाई दोस्तों करना होगा जो इस तरह का प्रॉब्लम होता है। ये हमारा प्रॉब्लम 3 कारणों से दोस्तों होता है। एक है दोस्तों जो हमारा जो बैटरी अगर हमारा ख़राब हो जाएगा, इसका जो एम्पियर अगर घट जाएगा, तो उस कंडीशन में दोस्तों इस तरह का प्रॉब्लम आएगा। दूसरा जो कारण है दोस्तों, जो हमारा बोर्ड के साथ एक एसएमडी कैपेसिटर होते हैं दोस्तों, जो हमारा बोर्ड के साथ जो बैटरी का जो सेक्शन होता है, और ये बैटरी के सेक्शन के अंदर दोस्तों एक छोटा सा एसएमडी कैपेसिटर होता है। अगर वो कैपेसिटर वीक हो जाएगा, अगर अंदर से शॉर्ट हो जाएगा, अगर आपका ख़राब हो जाएगा, तो उस कंडीशन में दोस्तों इस तरह का प्रॉब्लम आएगा। तीसरा दोस्तों जो हमारा कारण होगा, जो हमारा साउंड आईसी होता है, अगर ये साउंड आईसी अगर वॉल्यूम बढ़ाने से अगर ये आईसी अगर ओवरहीट हो जाएगा, तो उस परिस्थिति में दोस्तों इस तरह का जो हमारा प्रॉब्लम आएगा। तो दोस्तों हम क्या करेंगे, सबसे पहले दोस्तों हमारा जो बैटरी सेक्शन के साथ जो हमारा एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव जो हमारा सप्लाई पिन होता है, तो यही वाला पिन के साथ दोस्तों हम एक कैपेसिटर इंस्टॉल करेंगे। और कैपेसिटर इंस्टॉल करने के बाद इसके अंदर जो हमारा प्रॉब्लम आ रहा था, वो प्रॉब्लम हमारा सॉल्व होता है क्या नहीं होता है, एक बार हम टेस्टिंग करेंगे। तो चलिए कौन सा कैपेसिटर हम यूज़ कर सकते हैं, चलिए दोस्तों आपको मैं दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आप देखिए, मेरे पास एक 16 वोल्ट और 1000 माइक्रोफैराड का एक कैपेसिटर है। और यही कैपेसिटर का दोस्तों जो हमारा बैटरी का जो सेक्शन होता है, जो हमारा एक होता है नेगेटिव और एक होता है पॉजिटिव। तो दोस्तों आपको बता दूं, जो हमारा कैपेसिटर है, कैपेसिटर का दोस्तों जो यहाँ पे जो हमारा सिंबल जो हमारा दिया हुआ है, तो यहाँ पे जो हमारा एक वायर है, तो ये वाला हो गया हमारा नेगेटिव। और जो हमारा कुछ भी दोस्तों हमारा यहाँ पे कोई भी सिंबल नहीं दिया है, तो ये वाला दोस्तों हमारा हो गया पॉजिटिव। तो चलिए एक बार हम इसको एक बार लगा के हम देखेंगे और इसको अब ऑन करेंगे, जो हमारा प्रॉब्लम सही होता है कि नहीं होता है। तो चलिए इसको हम लगा लेते हैं। तो दोस्तों चलिए इसको दोस्तों मैं टेस्टिंग करने के लिए दोस्तों इस तरह का दोस्तों मैं लगा लिया हूँ। तो चलिए इसका एक बार ऑन कर लेते हैं। Welcome to Out Classic.
Play by TF card. ব্রহ্মার থেকে জন্ম নিয়েছিল 14 জন মনু, আর এক একটা মনুর উপর দায়িত্ব পড়েছিল পৃথিবীতে মানব জাতির সঞ্চার করা। আমরা নর হই বা নারী হই, আমরা সবাই মানব। इसको दोस्तों कैपेसिटर का दोस्तों मैं लगा दिया हूँ। तो इसका जो हमारा प्रॉब्लम था, ये हमारा प्रॉब्लम सही दोस्तों नहीं हो चुका है। तो चलिए इस जो कैपेसिटर का आप वैल्यू आप देख सकते हैं। इस कैपेसिटर का दोस्तों वैल्यू है हमारा 16 वोल्ट 1000 माइक्रोफैराड। तो चलिए इस कैपेसिटर को हम चेंज करेंगे, और चेंज करने के बाद एक दूसरा कैपेसिटर हम दोस्तों इसके अंदर हम यूज करेंगे। तो दोस्तों जो ये वाला कैपेसिटर दोस्तों देख रहे हो, ये वाला दोस्तों हमारा जो कैपेसिटर है, कैपेसिटर दोस्तों हमारा 10 वोल्ट और 1000 माइक्रोफैराड का दोस्तों ये वाला कैपेसिटर। चलिए इसको एक बार लगाएंगे, और लगाने के बाद दोस्तों हम टेस्टिंग करेंगे। अगर ये वाला लगाने से बाद भी दोस्तों अगर रिपेयर नहीं होता है, तो चलिए जो हमारे पास जो ये वाला बैटरी है, तो ये वाला बैटरी का दोस्तों एक बार चेक करके हम देखेंगे, और चेंज करके भी हम देखेंगे। तो चलिए इसको मैं लगा लेता हूँ। तो चलिए इसके ऊपर ऑन कर लेते हैं। Welcome to Out Classic. Play by TF card. ব্রহ্মার থেকে জন্ম নিয়েছিল 14 জন মনু, আর এক একটা মনুর উপর দায়িত্ব পড়েছিল পৃথিবীতে মানব জাতির সঞ্চার করা। আমরা নর হই বা নারী হই, আমরা সবাই মানব জাতি। তাহলে আমরা যদি মানব হই, আমাদের পিতা মন। तो दोस्तों आपको दिखा दिया दोस्तों, जो ये वाला जो हमारा 10 वोल्ट और 1000 माइक्रोफैराड का दोस्तों जो हमारा कैपेसिटर है, इसको दोस्तों मैं जैसे लगा दिया हूँ। तो जो हमारा प्रॉब्लम था ये हमारा सॉल्व दोस्तों हो चुका है। बाहर निकाल लेते हैं, और निकालने के बाद दोस्तों इसके अंदर एक न्यू मॉडिफिकेशन करेंगे, और मॉडिफिकेशन करने के बाद दोस्तों आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों आप देखिए दोस्तों, जो हमारा इसके अंदर दोस्तों जो हमारा नेगेटिव के जो कनेक्शन के साथ दोस्तों इसको मैं एक ब्लैक वायर लगा दिया हूँ, और दोस्तों जो हमारा पॉजिटिव के साथ दोस्तों जो हमारा रेड वाला वायर दोस्तों लगा दिया हूँ। दोस्तों हम क्या करेंगे दोस्तों, जो हमारा बैटरी का दोस्तों जो हमारा एक पॉजिटिव वायर, और यहाँ पर दोस्तों एक नेगेटिव जो हमारा वायर हमारा लगा हुआ है, तो दोस्तों हम क्या करेंगे, जो इस वाला कैपेसिटर का दोस्तों इसके अंदर हम फिक्स करेंगे, इसका अंदर दोस्तों डाल देंगे, और जो हमारा पॉजिटिव के दोस्तों इसके अंदर हम सोल्डरिंग कर देंगे, और दोस्तों जो हमारा नेगेटिव के दोस्तों इसका बैटरी के जो नेगेटिव के साथ दोस्तों हम सोल्डरिंग कर देंगे। तो चलिए इसको हम सोल्डरिंग कर लेते हैं, और सोल्डरिंग करने के बाद दोस्तों आपको दिखाएंगे। और दोस्तों वीडियो थोड़ा सा लॉन्ग हो सकता है, क्योंकि दोस्तों अगर सीखना चाहते हो तो आपको शुरू से एंड तक आपको ज़रूर देखना होगा। तो चलिए दोस्तों इसको हम सोल्डरिंग कर लेते हैं, और सोल्डरिंग करने के बाद दोस्तों आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों आप देखिए दोस्तों, इस कैपेसिटर का दोस्तों इसके अंदर दोस्तों नेगेटिव के साथ कनेक्शन कर दिया हूँ, और पॉजिटिव पे दोस्तों पॉजिटिव पे कनेक्शन कर दिया हूँ। तो चलिए इस जो बैटरी जहाँ पे था दोस्तों, वहाँ पे दोस्तों हम इंस्टॉल कर लेते हैं। तो दोस्तों इसके अंदर मैंने फिक्स कर दिया हूँ। चलिए, और इसका जो हमारा ढक्कन और जो हमारा जाली जो होता है सबको हम फिट कर लेते हैं, और फिट करने के बाद दोस्तों और एक बार आपको टेस्टिंग करके हम दिखाएंगे। तो फाइनली दोस्तों इसके अंदर दोस्तों जो हमारा कैबिनेट वगैरह सब कुछ दोस्तों मैंने लगा लिया हूँ। तो चलिए दोस्तों इसको हम एक बार ऑन करके आपको फिर से आपको दिखा देंगे। जो हमारा पहले प्रॉब्लम था, ये हमारा प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो चुका है। तो चलिए इसको हम ऑन कर लेते हैं। Welcome to Out Classic. Play by TF card. ব্রহ্মার থেকে জন্ম নিয়েছিল 14 জন মনু, আর এক একটা মনুর উপর দায়িত্ব পড়েছিল পৃথিবীতে মানব জাতির সঞ্চার করা। আমরা নর হই বা নারী হই। तो फाइनली दोस्तों जो हमारा प्रॉब्लम था ये हमारा प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हो चुका है। और दोस्तों अगर चैनल पे अगर नहीं हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना, क्योंकि दोस्तों मैं
जब भी नया नया रिपेयरिंग टिप एंड ट्रिक्स वीडियो पोस्ट करूँ तो तुरंत दोस्तों आपके पास पहुंच जाए। और दोस्तों अगर डेली कुछ ना कुछ सीखना चाहते हो तो मेरे चैनल को आपको ज़रूर विजिट करना पड़ेगा। आपको इस चैनल पे कुछ ना कुछ रिपेयरिंग आपको ज़रूर मिलेगा सीखने के लिए। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।